डियर स्टूडेंट, आज मैं आपको साउंड बर्ड और इंसेक्ट को बताना चाहता हूं, जो चिड़ियों के आवाजें हैं और इंसेक्ट है। ठीक है, तो एक एक करके देख लीजिए। ये बहुत ही परीक्षा में आता है। जैसे ईगल्स, पहला वर्ड मैंने लिया है ईगल्स। पहला वर्ड क्या है? ईगल्स, EAGLES, ईगल्स। ईगल्स क्या करता है? इसकी आवाज क्या है प्यारे बच्चों? इसकी आवाज जो होती है स्क्रीम करता है। क्या करता है? स्क्रीम। इसकी आवाज क्या है? स्क्रीम। ईगल की आवाज स्क्रीम। नंबर एक। अब मैं उन जानवरों को बताऊंगा जो सिर्फ स्क्रीम करते हैं। जैसे ईगल हो गया नंबर एक। दूसरा हो गया हॉक्स, HAWKS, हॉक्स, है ना। ईगल हो गया, हॉक्स हो गया। हॉक्स क्या करता है? इसकी भी आवाज स्क्रीम ही होती है, चीखता है, स्क्रीम। ठीक, ईगल और हॉक्स। और क्या है प्यारे बच्चों? अगला है काइट्स, टिड्डा, काइट्स। नंबर तीन है KITES, काइट्स। ये भी क्या करता है? स्क्रीम ही करता है। ठीक। नंबर चार, चार में लिखेंगे आउल्स, आउल्स, OWLS, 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 आउल्स। आउल्स भी वही चीज करता है, लेकिन इसकी आवाजें और कई हैं, लिख लेंगे हम। जैसे स्क्रीम है, स्क्रीच है, हूट है। स्क्रीम, स्क्रीच, स्क्रीच, और एक है हूट। मतलब इतनी आवाजें हैं इसकी, लेकिन ये तो इसमें आ गया, जो सब में आ रहा है वो कॉमन। मैं उनको कॉमन वाली चीजें बता रहा हूं जो आप बार बार गलती और मिस्टेक करते हो। एक है पैरट, स्क्रीच। एक है पैरट। नंबर पांचवा हो गया पैरट। पैरट भी स्क्रीम करता है, स्क्रीच करता है, और हूट करता है। ठीक, तो पांच हो गए। और लिखो सीगाइल्स, समुद्री घोड़ा जो होता है, सीगाइल्स, सीगाइल्स, है ना। ये भी स्क्रीम करता है, स्क्रीम, है ना। ये भी स्क्रीम हो गया। अब एक शब्द और बचा हुआ है प्यारे बच्चों। अब मुझे लगता है इसमें नहीं है कुछ। एक और है वल्चर, आपने चुना है वेल्चर्स, वेल्चर्स, जो गिद्ध होता है ना। क्या होता? वेल्चर्स, वेल्चर्स गिद्ध होता है। इसका भी यही आवाज है, स्क्रीम। तो ये ईगल्स है, वो भी स्क्रीम करता है। हॉक्स है, वो भी स्क्रीम करता है। काइट्स, वो भी स्क्रीम करता है। आउल्स, वो भी स्क्रीम, स्क्रीच हूट। पैरट स्क्रीम, स्क्रीच हूट। सीगाइल्स स्क्रीम, वेल्चर। ये आसानी से आप याद कर लेंगे, जिसके स्क्रीम ही है। नंबर अगला है कॉक्स, क्रो, है ना। कॉक्स, CUCK। आठवां है CUCK, कक, जो मुर्गा होता है, कॉक। इसकी आवाज में क्या है? सिर्फ कू,
क्या है? ऊ। नंबर 9 सिर्फ कू है। एक है डव्स, बत्तख, डी डी ओ वी ई एस, डव्स, ये भी वही करती है। नंबर 10 डव्स हो गया। पिजन, कबूतर होती है, पी जी ई ओ एन, पिजन, पी आई जी ई ओ एन, पिजन्स। ये आप कहीं भी टहल रहे हो, बैठे हो, तो आप अगर खोल लिए मोबाइल तो आसानी से देख लोगे। ये कुक हो गई है। और पिजन हो गई, और एक है, चाहे पिजन हो, दोनों बातें एक ही है। कितने हो गए? 3। एक और इसमें कोई है ना वो, एक, दो, तो वही है, ठीक है। अब कुछ शब्द आगे देखते हैं जो थोड़ा परिवर्तन रहेंगे, जैसे कॉक्स है। कॉक्स जो क्रो करता है। क्रो में कोई भी आवाज नहीं है, सिर्फ एक आवाज है, क्रो, है ना? सिर्फ क्रो है, एक आवाज क्रो है। और काउ, क्रो, एक और लिखो, क्रो, CROWS, 11, CROWS, क्रो, है ना? CROWS। देखो, पिजन रहेगा तब भी क्रो रहेगा, और पिजन्स है तब भी, दोनों बातें रखते हैं। अब यह है क्रो। क्रो माने कौवा। ये क्या करता है? क्रो क्या करता है? CROWS, काव। एक शब्द हुआ क्रो का। अब इसके और भी शब्द आप देख लीजिए, बता रहा हूं अगर है। एक शब्द और आना चाहिए, रॉक्स, ROOKS, R12, ROOKS, रॉक्स माने काव। दो शब्द हो गया। काव वाला और कोई शब्द है? नहीं है प्यारे बच्चों। अब अगला वर्ड लिख लीजिए, क्रो। क्रो हो गया। क्रो नहीं लिखा गया है। कॉक्स, 13, COCKS, COCKS, ये है क्रो, CROW, क्रो हो गया। क्रॉक्स में मुझे लगता है क्रो वाली आवाज को निकालने वाले बहुत कम हैं। सिर्फ यही एक शब्द है, क्रो। ठीक, क्लियर हो गया। अब आप डक पे पहुंचिए, DUCKS, DUCKS, डक्स। ये क्या करती है? डक्स की भी एक आवाज क्वाक करती है ना। क्या करती है? क्वाक, क्वाक। ठीक, ये हो गया क्वाक। या
की कोई एक आवाज और देखा जाए तो ये वाली आवाज जो है एक ही बार मिलेगी। ठीक है, इसका भी काम तमाम हो गया। अब अगला लिखिए गीज, हंस, जी डबल ई एस ई। 15 है जी डबल ई एस ई, गीज, है ना। गीज की जो है, गीज की ककल है, गोबल है। इसकी आवाज क्या है? का ककल, सी ए सी के यानी ककल है, और ये गोबल, जी ओ डबल बी एल ई है, डबल बी एल ई। ये याद कर लीजिए, है ना प्यारे बच्चों। ककल है और गबल है। क्या इसकी और भी इंग्लिश है? ककल, एक हैन आपको मिल जाएगी, हैन में भी है, हैन 16, एच ई एन एस। हैंस में भी आपको मिलेगी, सी ए सी के एल ई। हैन में भी ककल वाली आवाज मिलेगी, लेकिन इसमें दो आवाजें और है, क्लक है, चिकल है। क्या है? दो आवाज और है, सी एल यू सी के है, क्लक है, और चुकल है ना। चुकल का मतलब होता है वही आवाज से है, चुकल, सी एच टू सी एच सी के एल ई। तो 15 आवाजें आ गई इसमें प्यारे बच्चों। अब 16 आवाज के बाद यहां लिखेंगे, है ना। अब हैंस में कोई चीज और है जो ककल करती है, देखो। ककल है, गीज वाला हो गया, और गीज के बाद हैन हो गया, देख लिया जाए। इसके अलावा और कोई वर्ड नहीं है, ठीक है। अब अगली वर्ड लेंगे बेटा जी। पक हो गया, इसकी गबल हो गया, और ये काइट्स स्क्रीम हो गया। एक लार्क सिंग है, लार्क जानते हो, लार्क, लार्क है। अब ये बिरले चीज है, 17। लार्क सिंह को क्या कहते हैं? 17 है ना, एल ए आर के एस, लार्क सिंह। लार्क की जो सिंग होती है, लार्क, ये क्या है? इसके गाने को क्या कहा जाता है? वारबेल। क्या कहते हैं? वारबेल। क्या कहते हैं? वारबेल। ठीक, वारबेल हो गया। और 18 वारबेल हो गया। 18 में क्या वारबल के अलावा कोई ऐसी गिनती है जो मिल रही है? एक बार देखा जाए, वारबेल, वारबल एक और है, नाइटिंगल्स सिंग। नाइटिंगल सिंग को भी NIGHT, नाइटिंग, NIGHT INGALS, INGALS। नाइटिंगल्स भी यही आवाज, इसको भी लिखोगे नाइटिंगल्स सिंग्स को क्या बोलते हैं? वार बेल। ठीक, दो चीजें हो गई, नाइटिंगल सिंग्स, वारबेल। क्या और वारबेल मिल सकता है?
वार्बल और आपको कहीं नहीं मिलेगी। अब अगला वर्ड लिखो है मैग पाइज। मन्नईस है मैग पाइज, है ना, PIES, मैग पाइज, MAGPIES। मैग पाइज जो है ये चटर करती है, इसकी आवाज क्या है, चटर है, CHATTER, चटर हो गया। अब 20 में क्या लिखेंगे, 20 में कोई आवाजें हैं जो चटर है, देख लेते हैं। जैसे पैरट में हमने बताया था कि पैरट भी चटर किया था, है ना। पैरट यहाँ हमने देखा है, पैरट कहाँ पे प्यारे बच्चों, देखो पैरट में भी एक चटर किया था, ये लिखें। यहाँ पैरट में चटर नहीं, स्क्रीम ही है ना, पैरट में चटर नहीं। ये यहाँ एक स्क्रीम पैरट्स भी है, लेकिन पैरट्स में चटर भी है। यहाँ पैरट्स में स्क्रीम भी है, पैरट्स में एक पैरट्स में स्क्रीम भी हो गया, और स्क्रीम है, चटर है, टाक। पैरट में स्क्रीम है, चटर है, यहाँ थोड़ी मिसप्रिंट हो गई है, स्क्रीम है, चटर, यहाँ देखो चटर है, टॉक। सॉरी, इसमें थोड़ा मिस्टेक हो गई थी। तो ये पैरट का हो गया, पैरट का हो गया। एक शब्द और इसमें आउल्स हमें डालना चाहिए था, जैसे 7 तो स्क्रीम तक था, एक शब्द 8वां वर्ड हम छोड़ दिए इसको। एक शब्द है ना, उल्लू जिसको बोलते हैं, है ना, ये ही इसमें गलत हो रहा। आउल्स हूट, आउल्स, हाँ ठीक, सब क्लियर हो गया, कोई दिक्कत नहीं, सब ठीक है। केवल इसी में जो है पैरट में स्क्रीम तो है, लेकिन चटर अटैक वही थोड़ी मिसप्रिंट है, बाकी सारी चीजें ओके हैं। अब आ जाइए आप, मैगपाइप्स भी क्लियर हो गया। अब मैगपाइप्स भी क्लियर हो गया, नाइटिंगल भी हो गया, पिजन तो हो ही गया। अब एक शब्द है बीज, बीज हम, है ना, आप जानते हो बीज हम। जो मधुमक्खी है वो क्या करती है, मरमर करती है। क्या करती है, मरमर। बज करती है और मरमर करती है। पहले क्या करती है, बज करती है और मरमर करती है, ठीक। 21 मरमर करती है। एक है, अब मरमर वाले कोई वाक्य और तो है नहीं इसमें, पूरे देख डालोगे कहीं नहीं है, तो अगला मरमर हो गया। अगला लिखो बीटलेस। क्या है प्यारे बच्चों, बीटलेस। बीटलेस में आप लिखेंगे बीटलेस, सिर्फ वो क्या कहा, ड्रोन। बीटलेस में बीटलेस ड्रोन, ठीक। 22 पी फाउल्स। एक है पी फाउल्स, है ना, पी फाउल्स में भी स्क्रीम था,
एक यहाँ 7 के बाद एक ब्रैकेट में लिख लो पी, क्योंकि स्क्रीम वाला एक वर्ड हो गया, पी एफ ओ डब्लू एल एस, ये भी है स्क्रीम। ठीक, एक वर्ड और आपका बढ़ गया इसमें। अब क्लियर हो गया। तो 7-8 वर्ड थे, उसीलिए हम देख रहे थे। पिजन हो गया। अब एक है काला कौवा, रावंश। रावंश, रावंश का मतलब होता है काला कौवा होता है। इसकी आवाज क्रोक की है, CROAK, CROCK, रावंश, क्रो। अगला है 23 में ये भी क्लियर हो गया। काऊ तो हो गया, काऊ तो हो गया। अब है स्पैरो। स्पैरो माने जानते हो ही हो, गिलहरी। स्पैरो, स्पैरो चार्प करती है, ट्विटरिंग करती है। लेकिन जो मेन है चार्प है, चूचर है। CHIRP, चार्प, ट्वीकर, ट्विटर। ये 24 में एक है स्वान, SWAN। स्वान क्या करता है? ये CRY, क्राई। ये है 25। 25 में लिखो क्रूशस। एक है गबल, गबल करके हमने निकाला था, गबल करके गीज में लिखा था, है ना। और ककल था। एक गबल की आवाज और निकालने वाला है, वो है टर्कीज। टर्कीज, इतना टर्कीज, है ना, टर्कीज। सब जानवर हैं ये। टर्कीज, ये क्या है? गबल की आवाज क्या निकलता है? GOBBLE, गबल। ठीक, गबल हो गया। 26 में हम निकालेंगे थ्रशस, विस्टल, रसस, थ्रूरसस, थ्रशस, THRTH, यहाँ गलत लिख दीजिए, TH रस है, RUSHES, थ्रश। इसकी आवाज क्या है? इसकी आवाज जो है WH, विस्टल, WHISTL, हो गया। तो 26 शब्द आपके बताए गए हैं। इसमें से ये बर्ड है और इंसेक्ट की आवाजें हैं। जैसे ईगल स्क्रीम करता है, हॉक्स भी स्क्रीम है, काइट्स भी स्क्रीम है, आउल्स भी स्क्रीम है, लेकिन इसके स्क्रीच है और हूट है। वैसे पैरट में है स्क्रीच है, चैटर टॉक है। एक आवाज और स्क्रीम में आ गई थी, इसमें हमने बताया था। यहाँ सी फूल्स, इसको भी पी फूल्स। पैरट भी हो गया, सीगुल्स हो गया, पी फूल्स हो गया, वेल्चर भी स्क्रीम करता। ये इतनी जो है, जो आप आसानी से आप रख सकते हो, EHKOPSV,
ये आसानी से स्क्रीम वाले हैं। कॉक्स को, डक्स को, पिजन्स को, और आपको को वाली आवाज कहीं नहीं मिलेगी। वैसे क्रो है, कौवा, रॉक्स है, ये भी काव है। अब यहाँ एक शब्द है क्रॉक्स, क्रो है, डक्स क्वैक है, गीज है, गगल है, गबल है। यहाँ गबल गिबल जो है दो शब्द मिला है आपका। एक यहाँ है टर्किश का है, एक शब्द ये ध्यान दे लीजिए, और एक शब्द ये ध्यान दे लीजिए। यहाँ दो शब्द यहाँ मिल जाएंगे। हैन है, ककल है, क्लक है, चुकल है। लार्क सिंह है, वर्बल है, नाइटिंगल सिंह है, वर्बल है, दोनों देखो एक है। यहाँ मैकपाई चटर है, बीज हम, बज है, मरमर है, विटल्स द्रोण है, रावंस क्रो है, स्पैरो चार्प है, ट्विटर है ना, स्वान है, क्राई है, गबल है। ये मैंने आपको ये बता दिया प्यारे बच्चों, साउंड ऑफ एनिमल्स नहीं, साउंड ऑफ बर्ड और इंसेक्ट है। साउंड ऑफ बर्ड और इंसेक्ट मैंने बताया। अब मैं एक चीज और बता रहा हूं आपको, जो कि सिर्फ परीक्षा में आता है और आप लोगों की लापरवाही से एक एक नंबर जो है वो कट जाता है। अब एक नई चीज है, इसको नोट डाउन आपने कर लिया है। अब जानवरों का बच्चा है ना, इसको आपने नोट डाउन कर लिया। अब जानवरों का बच्चों बता दे रहा हूँ। ये तो हो गया साउंड वर्ड। अब जानवरों के बच्चे जो हैं उनका भी आप देख लीजिए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें हैं और एक दो बार देखोगे तो याद हो जाएगा, फिर वो भूलनेगा नहीं। सिर्फ एक दो बार देख लीजिए, एक दो बार नहीं कई बार देखोगे तब तक आपको कंफ्यूज नहीं होगा, जब तक आप बार बार नहीं देखोगे। ठीक है, कंफ्यूजिंग तब तक नहीं जाएगा जब तक आप बार बार। अगला है यंग एनिमल एंड बर्ड है ना, यंग एनिमल, एनिमल्स। अब जैसे इसमें ओकलेंगे, जैसे अडल्ट, जैसे कुछ जानवर हैं जिनको मैं बता रहा हूं जो सी से शुरू होने वाले हैं। जैसे हो गया पहला बियर, पहला क्या हो गया, बियर है ना। पहले जानवर का नाम बियर, जानते हो क्या है? बियर, बियर एक तरह से भालू होता है। इसके बच्चे का नाम क्या हो सकता है? कब। बच्चे का नाम क्या है बच्चों? कब। नंबर एक। नंबर दो, हॉक्स या फोयक्स, या फोयक्स, इसका भी कब ही है। नंबर तीन, लियोपार्ड, LEOPARD, लियोपार्ड, इसका भी कब है। अभी देखो कितने निकाल लेते हैं हम। कब, कब हो गया, ये भी कब होगा लियोपार्ड। और कोई कब है,
अभी तो बहुत कम बताए गए, तीन तो हुआ। यल होता है, यल। एक टाइगर होता, वाल्फ होता है। टाइगर और वाल्फ। अभी मैं ट्रिक बता रहा हूँ। टाइगर, पांचवा वाल्फ। इसका भी कब है और इसका भी कब है। पांच हो गया कि नहीं। दो दो चार, एक, पांच। ये जैसे यहाँ लिखो, बी एफ हो गया और एल टी हो गया, डब्ल्यू हो गया, तो एक ट्रिक हो गई ना। यहाँ क्या क्या हो गया, इसको याद करेंगे। बी एफ, बी एफ, एल टी, डब्ल्यू, ये बराबर सी। एक ट्रिक हो गई प्यारे बच्चों। बी एफ एल टी डब्ल्यू बराबर सी। मतलब इतने लोगों का, हमें चाहे बियर हो, फॉक्स हो, लिपोर्ड हो, टाइगर, वाल्व, सबका कब हो गया। यानी तीन दो पांच। क्लियर हो गया। अच्छा, तो ये आपने पांच पढ़ लिए। अब आगे लिखिए। जैसे कैट है, कैट एक बिल्ली है। कैट के बच्चे को किटन कहते हैं। और मुझे लगता है और किचन शब्द कहीं आपको मिलेगा नहीं, है ना। किचन आपको कहीं मिलने वाला नहीं है, उसको छोड़ दो। और काऊ, एक काऊ होता, सी ओ डब्ल्यू। इसको क्या है, काल, सी एल ए एफ। काफ, सी ए एल एफ, काफ। काफ माने बछड़ा होता है। तो क्या और काफ मिल सकता है, देखो काफ एक है और एक काफ और है। हम्म, काफ नहीं है ना, छोड़ दो। अब एक डियर है। आठवां है डियर, डी ईयर, है ना, डियर। हिरन जो होता है, डियर हिरन जो होता है, इसको क्या कहते हैं, इसका बच्चा क्या, फान। हिरन के बच्चे की तरह। और नौ में एक फान और होता है, दो फान पर स्टेग। बारह सिंगा जो होता है, क्या कहते हैं, स्टेग। स्टेग ये भी होता है क्या, फान। ठीक, ये दो हो गया। डाग को आप जान ही गए हो, डाग में तो कोई दिक्कत है नहीं। पप्पी, पी यू डबल, डाग का पप्पी हो गया। और पप्पी आपको कहीं मिलने वाला, जो इम्पोर्टेंट वही लिखा रहा हूं, पप्पी। अब आ जाइए, फ्रॉग, टैडपोल। एक फ्रॉग होता है, 11, एफ आर ओ जी। फ्रॉग होता टैड पोल। टैडपोल हो गया। मुझे लगता है टैडपोल और अब मिल नहीं सकता, टैडपोल नहीं मिलेगा। टैडपोल हो गया। और गोट के बच्चे को किट कहते हैं, 12, जी ओ ए टी, गोट के बच्चे को किड कहा जाता है ना। और है 13। एग्जाम ओरिएंटेड है, बार बार आता है, एक दो नंबर में बच जाएंगे, इसलिए इसको बार बार देखिए, आपकी समस्या हल हो जाएगी। गोट हो गया। बकरी है। एक होता है हेयर, खरगोश। किड का, और मुझे लगता है किड वाला शब्द नहीं मिलेगा, लेकिन मिलना चाहिए किड का।
किड का एक ही शब्द है, ठीक है प्यारे बच्चों। तो हेयर, HARE, HARE, इसका बच्चा होता है, ये लिख सकते हैं, क्या कहते हैं हम, लिवरेट, LEVERET, लिवरेट, LEVER, लिवरेट हो गया। हेन, हेन जानते हो, मुर्गी, मुर्गी के बच्चे को चिकन, चिक कहते हैं या चिकन कहते हैं, क्या लिखते हैं, चिकन या चिक कहते हैं, हो गया। और कोई जानवर तो है नहीं, हॉर्स, हॉर्स जानते हो, घोड़ा, HORSE, हॉर्स का COLT, कोल्ट, एक तो है कोल्ट COLT, एक है फिली है, एक फोल है, एक फिली है, फिली है, FOAL है, फोल। तो 3 शब्द हैं हॉर्स में। और 2 शब्द और है, राम का लैम्ब है, सीप का लैम्ब है, राम और सीप का लैम्ब, राम एक हो गया, 16 राम, मेमना, लैम्ब, और एक है 17 सीप, ये भी है लैम्ब, LAMB। एक शब्द और है साइगनेट, क्या है, सॉन, सॉन, सॉन माने आप जानते हो, सॉन, सॉन, सारा सॉन, SWAN, सॉन का साइगनेट है, क्या है, साइगनेट, साइगनेट। ये इतना शब्द आपने देखा। और देखिए 18 शब्द के अलावा कुछ शब्द आपको और मैं लिखा देता हूं। एक डक होता है, डक इसमें नहीं लिखाया गया है, DUCK, इसको लिखते हैं डकलिंग, DUCKLING, डकलिंग, DUCK, डकलिंग हो गया। एक है था गूज, गॉसलिंग हो गया, क्या होता है, गूज, गॉसलिंग, गॉसलिंग। कैमल नहीं लिखाएगा, फाउल, CAFOAL, फाउल, जैसे यहाँ पे है हॉर्स, घोड़ा है, सब फाउल। बटरफ्लाई के बच्चा कैटरपिलर होता है, बटरफ्लाई, कैटरपिलर, कटर हो गया, है ना, कटर पिलर हो गया, PI, यहाँ कटर में डबल T नहीं रहेगा, ठीक, कटर हो गया, कटर पिलर, कटर पिलर। एगल है, इगलेट है, एगल है, इगलेट है, एगल वगल नहीं दिखाया गया है, इसमें दोहराया नहीं गया।
ईगल, ये हो गया ईगलेट। नंबर 24 ईगलेट। हाउस फ्लाई मैगट होता है, क्या होता है? हाउस फ्लाई, ये होता है मैग। मैगॉट है ना। MAGG, यहाँ ओ, क्या है? ओ, मैगॉट। हाउस, घरेलू मच्छी जो होती है हाउस। प्यारे बच्चों, कोई वर्ड बाकी नहीं, आप उत्साह से देख लीजिए। तो मुझे नहीं लगता इस संबंध में आपको कोई किताब खोलनी पड़ेगी। अब है आउल। आउलेट तो लिखा गया, आउल तो इसमें है नहीं। बच्चा है, OW। आउलेट क्या है? आउलेट। एक होता है 26, TROUT, टॉर्च। TR TRO TROUT, TRO, ये ओ है। ये मछली एक होती है ट्राउट, समुद्री मछली होती है। इसके बच्चे का नाम फ्राई होता है। क्या होता है? FRY, एक नई चीज है। 27 हेयर हो गया, टाइगर हो गया, लायन, हॉर्स, फ्रॉग, काऊ, बियर। एक फिश होता है मिनी नाउ। फिश का, मछली का बच्चा जैसे आ जाएगा फिश, तो इसका नाम है मिनी होता है और नाउ होता है। ठीक, मिनी नाउ। फिश के, मछली के बच्चे के नाम मिनी नाउ होगा। आंट और बी। एक होता है आंट हो गया और बी हो गया। चाहे आंट हो या बी हो, चींटी हो या मधु वाली हो, इसका बच्चे का नाम गरब है। क्या है? GRUB। 29, 29 में लिखेंगे कॉकरोच। कॉकरोच, COCKROCK। कॉक है ROACH। कॉकरोच है, नाइम्फ होना चाहिए। क्या है? नाइम्फ। NYMPH, NYMPH। ठीक, ये है 30। 30 में हम लिखेंगे पिग है, पिगलिंग। पिग, पिग है इसका पिगलिंग, बच्चा। मॉस्क्यूटो जो होता है, लार्वा एक होता है, आपने सुना है। मॉस्क्यूटो, LARVA, LARVA, मॉस्क्यूटो। एक सालमन, एक सालमन मछली होती है, आपने देखा है, बड़े बड़े बढ़िया मछली होती खाने में, जो खाते हैं, होटल होटल मिलती है। इसका बच्चा जो होता है पर, PARR, ये भी मछली है। मछली ये भी है
और मछली ये भी है, ठीक है। और मछली ये भी है, यहाँ लिखो ये भी मछली, मछली, क्योंकि ये भी मछली। और एक ये भी मछली, जहाँ भ्रमित ना हो। एक होता ऐश, जानते हो, ये सबसे लास्ट में, ASS, ऐश, FOAL, गधा। हाँ प्यारे बच्चों, देखो मैंने अपना हैंडल देने का प्रयास किया है। जैसे बियर का कब हो गया, फॉक्स का कब हो गया, लेपर्ड का भी कब है, टाइगर का भी कब है, वाल्फ का भी कब है, तो BFLTW बराबर C, उसको आसानी से आप याद कर लेंगे। यहाँ कैट का किटन हो गया, काऊ काफ हो गया, सी है ना, काऊ, काऊ जानते ही हो। काऊ जो काफ, सी, काफ माने बछड़ा होता है, काफ माने बछड़ा होता है। और डियर फॉन, स्टेग भी फॉन है, डॉग पपी है, फ्रॉग टेटपोल है, गोट किड है, हेयर लिवर्ट है, हैन चिकन चिक है, हॉर्स ओल्ड फिली, फाउल, राम का भी लैम्ब है, शिप का भी लैम्ब है, और स्वान का सिग्नेंट है यहाँ, डक का डकलिंग, गूज का गॉसलिंग, कैमल का फॉल, बटरफ्लाई का कटरपिलर, ईगल का इगलेट, हाउस फ्लाई का मैग्नट, आउल का आउलेट, ट्राउट का भी मछली है, फिश का भी, मिनाओ मछली है, एंट बी का भी ग्रब है, कॉकरोच नाम है, पिग पिगलिंग है, मॉस्क्यूटोडोरो, ए से लेकर जेड तक स्पेलिंग हो चाहे कोई वर्ड हो, उसके मीनिंग्स यहाँ बताए जाते हैं। इंग्लिश कैसे बोला जाता है यहाँ सिखाया जाता है। आप फॉलो मी एंड एंजॉय एंड टेक द माय यूट्यूब चैनल स्टडी सिद्धू सर अकादमी। थैंक यू, ओके, धन्यवाद, एंजॉय, सुस्त रहिए और मस्त रहिए।